देखो आज मैं ना नहा लिया हूँ, तो अब मैं कांच में देख रहा हूँ कि मैं कैसा दिख रहा हूँ। हाँ, मैं अच्छे से नहाया हूँ कि नहीं नहाया हूँ। क्रीम पाउडर कितना नहा लिए? हाँ अच्छा, नहा तो लिए। और कैसा लग रहे हो? हाँ हाँ, क्रीम पाउडर लगाया कि नहीं लगाया? हाँ लगा लिया मैंने तो। हाँ चलो सीटी बजा के बता दो फटाफट। हाँ, मेरी मम्मी ने मेरे को अच्छे से नहलाया आज, पता है। हाँ, इसे मैं देख रहा हूँ कांच में। हाँ, मिट्टू मिट्टू। हाँ हाँ, चलो सीटी बजाओ। हाँ छोटू। हाँ छोटू, आपको पता है हमारे मिट्टू का नाम क्या है? हमारे मिट्टू का नाम है हनुमान। हाँ, इसको जैसे ही हनुमान बोलते हैं ये फट से उठ जाता है। सोता होता है तो फटाक से देखने लग जाता है। हाँ, मैं हनुमान हूँ। हनुमान। हाँ हनुमान। हाँ, आज हनुमान जी नहा धो लिए हैं, अब देख रहे हैं, चुपचाप बैठे हैं। ओ छोटू, ओ छोटू, हनुमान। हाँ हनुमान, क्या हुआ? ओ हनुमान जी। हेलो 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 हेलो। हाँ हाँ, ये हनुमान जी का, हमारे हनुमान जी ना उनका सोटा है ये ऐसा, उनको बहुत पसंद आता है। हाँ, फिर से मजे करते हैं। हेलो हेलो हेलो। हाँ हाँ। छोटू, ओ छोटू। क्या हुआ? अब मन नहीं लग रहा हमारे मिट्टू जी का। हाँ, क्यों मिट्टू जी? मिट्टू जी, ओ हनुमान, हनुमान। चलो चेक इन करो। हाँ चेक इन करो। हाँ वेरी गुड। हाँ वापिस से करो चेक इन। वेरी गुड। हाँ चलो रख दो, है ना। हाँ चलो अब बाय बाय बोल दो। बाय बाय बोल दो अब, है ना। हाँ बाय बाय बोल दो सबको। हाँ मैं कल मिलूँगा आप सबसे। हाँ कल मिलूँगा, है ना आप सब। ओके बाय, अब हम जा रहे हैं। ओ हनुमान जी, चलो टाटा बाय बाय बोल दो फटाफट सबसे। हाँ टाटा बाय बाय, अब मैं जा रहा हूँ। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ आप सबसे। हाँ हमारा हनुमान। हाँ हनुमान, हनुमान, छोटा हनुमान। हाँ हाँ।